Welcome to the channel. In this video, I will teach Kingdom Protista. In previous video, I have taught Kingdom Monera. So, you know that Protista is unicellular and eukaryotic. So, then Kingdom Protista. Kingdom forms a link with others dealing with plants, animals and fungi. यहाँ से बहुत important question है. जैसे, कौन सा kingdom है? Which is the kingdom which forms the dealing link with plants, animals and fungi? The answer is Kingdom Protista. Okay? So, you know, it is unicellular. It is obvious that it will contain a nucleus and all membrane-bound organelles. What are the membrane-bound organelles? Golgi apparatus, endoplasmic reticulum, vacuoles and etc. are all membrane bound organelles. So in Kingdom Protista, what all things are included? See, in Kingdom Protista includes chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime molds and protozoans. You can see it clearly. First is chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime mold and protozoans. While moving forward, we will study first three, chrysophytes, dinoflagellates and euglenoids. ये क्या होते हैं और इसमें क्या present होता है ये हम पहले study करेंगे, फिर बाद में बाकी के जो भी slime molds और protozoans रह गए वो बाद में study करेंगे, okay? So first is chrysophytes, then dinoflagellates, then euglenoids. यहाँ पे क्या है? Cell wall, flagella, pigment, habitat. First cell wall, second flagella. आपको मैंने flagella या flagellum पहले वीडियो में बताई थी. Flagellum क्या होता है या उसका work क्या होता है? I think second video I have told that. Okay. Pigment, habitat. Pigment मतलब कौन से colors present है और habitat means कौन से habitat में survive कर सकता है. What is that? Chrysophytes, dinoflagellates और euglenoids कौन से habitats में survive कर सकते हैं वो? जैसे in chrysophytes there is a cell wall. When I have written plus plus, it is denoting that it is having cell wall. And when I have written minus, it is denoting that it is devoid of cell wall. It is not having cell wall. Okay. In cell wall, chrysophytes and dinoflagellates are having cell wall. And in euglenoids, there is no cell wall present. Okay. So, in and flagella. In flagella. In chrysophytes, there is no flagella, but in dinoflagellates, it is present and in euglenoids, it is also present. Now see, the most important, how to remember this. हमने पहले cell wall लिखे थे और पहले plus plus minus आया था. फिर flagella लिखे हैं. Flagella में उसका opposite, reflection is opposite. यहाँ पे minus था, तो यहाँ पे माइनस आया और प्लस प्लस माइनस प्लस प्लस माइनस प्लस प्लस. ओके, प्लस इज डिनोटिंग इट इज हैविंग फ्लैजिला. ओके, अभी पिगमेंट है. क्राइजोफाइट्स में क्लोरोफिल एसी प्रेजेंट है. पिगमेंट ऑफ डाइनोफ्लैजिलेट्स क्लोरोफिल एसी प्रेजेंट है. पिगमेंट ऑफ यूग्लेनॉइड्स क्लोरोफिल ए बी प्रेजेंट है. अभी ए बी क्यों प्रेजेंट है? क्योंकि इन्होंने और या इस प्रोटिस्टा में जो इंक्लूड है यूग्लेनॉइड, इसमें अगर हम देखे जाए तो जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं जैसे फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं. सो यूग्लेनॉइड फोटोसिंथेसिस कर सकता है, इसलिए इसमें कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट है? ए बी, क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी. बट इन क्राइजोफाइट्स एंड डाइनोफ्लैजिलेट्स क्लोरोफिल ए सी, क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल सी, दीज आर प्रेजेंट. अभी हैबिटेट मोस्ट इम्पोर्टेंट. क्राइजोफाइट्स का हैबिटेट मोस्टली मराइन एंड दे आर फ्रेश वाटर. दोनों हैं, मराइन भी है और फ्रेश वाटर भी है. बट डाइनोफ्लैजिलेट्स में
मोस्टली मराइन। अभी ये कैसे याद रखें, पहले मैंने मराइन लिखी हूँ, बाद में फ्रेश वाटर। सो यहाँ पे डायनोफ्लैजेलेट्स में पहले मराइन आएगा क्योंकि ये मोस्टली मराइन होते हैं, और यहाँ पे यूग्लेनॉइड्स में फ्रेश वाटर, बाद में मैंने फ्रेश वाटर लिखी हूँ इसलिए यहाँ पे फ्रेश वाटर आएगा। फिर से मैं ये डिटेल में आपको वन शॉट वीडियो में पढ़ा दूंगी, इसके बाद मैं डिटेल क्राइजोफाइट्स पे जाती हूँ। यहाँ पे डिटेल क्राइजोफाइट्स पे, ये क्राइजोफाइट्स है ओके। सी गोल्डन एल्गे, गोल्डन एल्गे को ही हम क्या कहते हैं, डेसमिड्स, या उसमें इंक्लूड क्या होते हैं, डेसमिड्स होते हैं। और गोल्डन ब्राउन एल्गे में क्या इंक्लूड होते हैं, डायटम्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इट कैन क्रिएट कंफ्यूजन इन एग्जामिनेशन। गोल्डन एल्गे को डेसमिड्स कहते हैं और गोल्डन ब्राउन एल्गे को डायटम्स कहते हैं। अभी जो डायटम्स है या गोल्डन ब्राउन एल्गे है, वो सोप बॉक्स के तरह दिखती है। जो सी सोप बॉक्स कैसे होता है, ऊपर एक कवरिंग होती है कैप टाइप एंड नीचे बॉक्स टाइप होता है, जैसे मैंने यहाँ पे फिगर में इंडिकेट की हूँ, ऊपर की एक कवरिंग और नीचे की एक बॉक्स ओके। अब ये जो भी बॉक्स है, सोप बॉक्स, किस से बना होता है, वो सिलिका से बना होता है। सिलिका, यू कैन सी, यू कैन रिमेम्बर दैट द सोप बॉक्स ऑफ डायटम्स। सी डायटम्स इज एक्सटर्नल स्ट्रक्चर इज लाइक सोप बॉक्स ओके, इट इज लुकिंग लाइक सोप बॉक्स एंड इट इज मेड अप ऑफ, एंड द वॉल्स ऑफ दैट सोप बॉक्स और डायटम्स इज मेड अप ऑफ सिलिका, और जो वॉल्स होते हैं वो थिन होते हैं, थिक नहीं होते। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ओके, द वॉल्स ऑफ डायटम्स आर मेड ऑफ सिलिका। लिसन फॉरवर्ड ऑल्सो, द वॉल्स ऑफ डायटम्स आर मेड अप ऑफ सिलिका बट दे आर थिक। इट इज रॉन्ग, isn't it? It is false statement. The walls of diatoms are made up of silica, but they are thin. Okay? And this soap box covering is indestructible. मतलब हम किसी भी चीज से उसे मतलब तोड़ नहीं सकते. It is destruct नहीं कर सकते. Okay? And the gritty होती है उसकी covering और rigid होती है. Means it is tough. Okay? It is tough, rigid and gritty. Quality क्या है उसकी covering की? इट इज इंडेस्ट्रक्टिबल, रिजिड एंड ग्रीटी। कहाँ पे यूज होते हैं ये डायटम्स ओके, सी इन पॉलिशिंग, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स एंड सेरप्स। हम पॉलिश करते हैं तो उसमें ये यूज होते हैं, फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स, और जो सेरप्स होते हैं हम जो लेते हैं उसमें भी ये यूज होते हैं। डायटम्स आर द चीफ प्रोड्यूसर्स इन ओशन। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, डायटम्स आर द चीफ प्रोड्यूसर्स इन ओशंस ओके। दिस इज ऑल अबाउट क्राइजोफाइट्स। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, आई विल टीच व्हाट आर और व्हाट इज डायनोफ्लैजेलेट्स। डोंट गेट कंफ्यूज बिटवीन डायटम्स एंड डायनोफ्लैजेलेट्स ओके। यहाँ पे डायनोफ्लैजेलेट्स हम स्टार्ट करते हैं, मोस्टली मराइन। आई हैव टोल्ड दैट डायनोफ्लैजेलेट्स क्या है, मोस्टली मराइन होते हैं। सो मोस्टली मराइन, स्टिफ सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल्यूलोज। उसकी जो सेल वॉल होती है वो कैसे होती है, स्टिफ होती है। जैसे मतलब कोई भी उसे हिला नहीं सकता, वो स्टिफ होती है, इट इज हार्ड ओके। टू फ्लैजिला लॉन्जिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स इन फ्यूरो बिटवीन दी वॉल प्लेट्स। मतलब दो फ्लैजिला होते हैं या फ्लैजिलम होते हैं, वो किसके लिए हेल्पफुल रहते हैं, फॉर मूवमेंट। फ्लैजिलम आर हेल्पफुल इन मूवमेंट ओके। सो यहाँ पे मैंने डायनोफ्लैजेलेट्स की फिगर इंडिकेट की हूँ, जैसे ये डायनोफ्लैजेलेट्स हैं ओके। सो इसमें क्या होता है, ये जो गैप दिख रहा है आप सभी लोगों को, एक फिरो है ओके, जिससे फ्लैजिलम अराइज होते हैं या निकलते हैं। एक लॉन्जिट्यूडनल है और एक ट्रांसवर्स है ओके, लॉन्जिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स।
एक फ्लैजिला लॉन्जिट्यूडनल है और एक ट्रांसवर्स है, लॉन्जिट्यूडनल है और ये ट्रांसवर्स है, ओके। अगर आप डायग्राम निकालते हैं तो आपको ये बहुत अच्छे से समझ जाएगा। डायनोफ्लैजलेट्स इज देयर मोस्टली मराइन है, उसके जो सेल वॉल है किससे बनी है, सेल्युलोज से। और यहाँ पे क्राइजोफाइट्स में सेल वॉल किससे बनी है, सिलिका से, ओके। और ये कैसी है, थिन है, और इसकी सेल वॉल कैसी है, स्टिफ है, ओके। टू फ्लैजिला लॉन्जिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स। अभी ये जो डायनोफ्लैजलेट्स है उसमें बहुत सारे पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, ओके। डायनोफ्लैजलेट्स हैव मोस्ट और या मोर पिगमेंट्स प्रेजेंट। अभी पिगमेंट्स, व्हाट आर द पिगमेंट्स प्रेजेंट पे एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेड पिगमेंट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ओके। रेड पिगमेंट जिस डायनोफ्लैजलेट्स में प्रेजेंट होता है उन्हें गॉर्नोलेक्स कहते हैं, गॉर्नोलेक्स कहते हैं, ओके। इम्पॉर्टेंट, इट इज वेरी इम्पॉर्टेंट, ओके। इट हैज बीन आस्क्ड सेवरल टाइम्स इन एग्जामिनेशन, सो मार्क इट इज इम्पॉर्टेंट। व्हेनेवर यू आर रीडिंग दी दैट चैप्टर यू विल इजिली अंडरस्टैंड विच आर द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, ओके, इंस्टेड ऑफ वंडरिंग हियर एंड देयर, ओके। रेड डायनोफ्लैजलेट्स को क्या कहते हैं, गॉर्नोलेक्स। और ये गॉर्नोलेक्स कैसे रेप्लिकेट करते हैं, रैपिड मल्टीप्लिकेशन करते हैं। क्या करते हैं, रैपिड मल्टीप्लिकेशन, मतलब जल्दी से एक जगह पे ग्रो हो जाते हैं, मल्टीप्लाई करके ग्रो हो जाते हैं, ओके। मेक्स ही अपियर रेड टाइड्स। अगर ये मराइन है तो सी में प्रेजेंट होंगे। इफ दे आर प्रेजेंट इन द सी, सो द सी विल अपियर लाइक ए रेड टाइड्स, मतलब जो टाइड्स होते हैं वो रेड कलर के दिखाई देंगे आपको, क्योंकि जो डायनोफ्लैजलेट्स है वो रेड कलर का है और वो सेटल हुआ है सी के ग्राउंड पे, और वो वाटर के फ्लो में कैसे दिखाई देगा, रेड टाइड टाइड्स के जैसे, ओके। दे रिलीज टॉक्सिक केमिकल्स, ये टॉक्सिक केमिकल्स रिलीज करते हैं। अगर ये टॉक्सिक केमिकल्स रिलीज करते हैं तो ऑब्वियसली मराइन एनिमल्स को, एक्वाटिक एनिमल्स को डैमेज तो होगा ही, दे विल डाई ड्यू टू दिस टॉक्सिक केमिकल्स, ओके। नाउ मूविंग फॉरवर्ड वी विल लर्न यूग्लेनाइड्स, व्हाट आर द यूग्लेनाइड्स, ओके। सी, आई हैव टोल्ड यू इन द अबाव यूग्लेनाइड्स का हैबिटेट कैसे है, फ्रेश वाटर, दे लिव इन फ्रेश वाटर, ओके। इंस्टेड ऑफ सेल वॉल दे हैव प्रोटीन रिच लेयर पेलिस्किल, बॉडी फ्लेक्सिबल। अभी यहाँ पे क्या है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट ना, इट इज वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट, ओके। यूग्लेनाइड्स फ्रेश वाटर में रहते हैं, सर्वाइव करते हैं। यूग्लेनाइड्स में सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होता, बट आई हैव टोल्ड हियर ऑल्सो सेल वॉल इज एबसेंट इन यूग्लेनाइड्स। यूग्लेनाइड्स में अगर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होगा तो क्या होता है, एक प्रोटीनेशियस रिच लेयर होता है, और उस लेयर का नाम क्या है, पेलिस्किल, पेलिकल या पेलिस्किल, पेलिकल, ओके, वी विल टेल इट पेलिकल, ओके। और जो पेलिकल है अगर उसमें सेल वॉल नहीं होगी तो ऑब्वियसली वो फ्लेक्सिबल होगा, इजंट इट। अगर कोई वॉल ही सराउंडेड नहीं है तो फ्लेक्सिबल होगा। जैसे हमने एक पानी का ग्लास लिया है तो पानी ग्लास के अंदर है, उसके पानी को क्या है, ग्लास इज अ सेल वॉल फॉर वाटर, इजंट इट। अगर हम पानी को नीचे गिरा देंगे तो वो जैसे ग्लास में था वैसे रहेगा क्या, नहीं, वो फैलेगा यहाँ वहां, क्योंकि उसके उसके सराउंडिंग में कोई सेल वॉल नहीं है। तो ऐसे ही यूग्लेनॉइड्स है, उसके भीतर में कोई भी सेल वॉल नहीं है, इसलिए वो कैसी, उसकी बॉडी कैसे फ्लेक्सिबल है। सो क्वेश्चन भी ये आ सकता है, द यूग्लेनॉइड्स इज हैविंग स्टिफ सेल वॉल एंड इट्स बॉडी इज इनफ्लेक्सिबल, इट इज रॉन्ग, इट इज नॉट हैविंग एनी सेल वॉल, बट इंस्टेड ऑफ सेल वॉल इट इज हैविंग ए प्रोटीन रिच लेयर दैट इज पेलिकल एंड द बॉडी इज फ्लेक्सिबल, ओके। सी, मैंने ये यूग्लेनॉइड का स्ट्रक्चर या फिगर, आई हैव ड्रॉन इट, इट इज हैविंग ए लॉन्ग वन बिग फ्लैजिला एंड ए शॉर्ट फ्लैजिला, यू कैन सी दिस इज द लॉन्ग बिग फ्लैजिला एंड द
short one is means inside the body. Okay, they are having two flagella, one long and one small. Abhi question can also be asked like that. Euglenoids is having both the flagella equal. No, they are not having equal flagella because one is short and one is long. Photosynthetic in presence of light. यहाँ पे पिगमेंट में मैं कही थी कि क्लोरोफिल ए भी प्रेजेंट होता है. जो क्लोरोफिल ए भी है वो किस में प्रेजेंट होता है? ग्रीन प्लांट्स. ओके, सो जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं इन इस, ये भी फोटोसिंथेसिस कर सकता है इन प्रेजेंस ऑफ लाइट. अगर प्रेजेंस ऑफ लाइट रही तो ये फोटोसिंथेसिस कर सकता है. बट व्हेन लाइट इज एब्सेंट इट मीन सी इफ डिप्राइव्ड ऑफ लाइट. डिप्राइव्ड वर्ड याद रखना क्योंकि ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है एग्जामिनेशन में. डिप्राइव्ड क्या है? मोस्ट ईजी क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं इन एब्सेंस ऑफ लाइट. ओके, बट ये डिप्राइव्ड ऑफ लाइट मतलब ही क्या होता है? अगर लाइट नहीं हुई तो, अगर लाइट प्रेजेंट ही नहीं हुई तो ये कैसे बिहेव करते? वो हेटेरोट्रॉप्स बिहेव करते. ओके, हेटेरोट्रॉप्स मतलब जो दूसरे पे डिपेंड होते हैं फूड प्रिपेयर करने के लिए. ओके, और एटीपी रिलीज करने के लिए. सो पिगमेंट्स इंक्लूड टू हायर प्लांट्स. मैं पहले ही इंक्लूड कर चुकी हूँ ये कि इनमें जो पिगमेंट्स होते हैं वो हायर प्लांट्स के जो भी पिगमेंट्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं. किसमें? यूग्लेनॉइड्स में. क्वेश्चन कैन बी आस्क इन विच प्रोटिस्टा दी पिगमेंट्स आइडेंटिकल टू हायर प्लांट्स आर इंक्लूडेड. तो उसका आंसर क्या है? यूग्लेनॉइड्स. ओके,